दोस्तों, आज तारीख है 6 दिसंबर और 1992 में आज के दिन ही बाबरी मस्जिद का जो विवादित ढांचा था वो अयोध्या में गिराया गया था। इस ढांचे के गिरने के बाद इसने हमारे देश की राजनीति का स्वरूप पूरी तरह से चेंज कर दिया, क्योंकि इसके बाद जो भी चुनाव लड़े गए उसमें राम मंदिर एक प्रमुख मुद्दा हमेशा बन के सामने आया। और फाइनली 2019 में सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के बाद ये विवाद जाकर शांत हुआ, जिसमें उस जगह को सुप्रीम कोर्ट ने राम मंदिर बनने का आदेश दिया। वहीं मुस्लिम पक्ष के लोगों की भावनाओं का ख्याल रखते हुए उनको अलग से 5 एकड़ जमीन देने का आदेश दिया।